साथी हूँ मैं हर मीत का, मैं शब्द अपनी वाणी का, मैं हीरो अपनी कहानी का। खाक होना पड़ता है, राख होना पड़ता है, फिर से एक नई शुरुआत के लिए पाक होना पड़ता है। मैं ताबीर हूँ तेरी, तू मेरे ख्वाबों की तरह। तुम्हारा साथ जैसे मैं का प्याला हाथ में हो, कि जिसको हौले हौले धीरे धीरे पी रहा हूँ। जिंदगी आपके साथ को तरस रही है, आप होते तो जिंदगी गुलजार होती, हमारा बस चलता तो आज हमारे साथ होता। If not in this lifetime, I'm sure to be with him in the next. No need to send, no need to mail. Let the ship of my thoughts sail. मैं हूँ नदी आवारगी, पत्थर पहाड़ विशाल भी। मैं हूँ नदी आवारगी, पत्थर पहाड़ विशाल भी। मैं गाँव हूँ मदमस्त में, मैं शहर भी हूँ और पस्त में। मैं शौर्य हूँ इस वक्त का, कतरा हूं मैं इस रक्त का। मैं भाव हूं हर गीत का, साथी हूं मैं हर मीत का। मैं शब्द अपनी वाणी का, मैं हीरो अपनी कहानी का। इसको नाम ही दिया है हीरो। और एक और कविता भी लिखी थी कि जब आप किसी नए शहर में जाते हैं तो सबसे बड़ी दिक्कत होती है घर ढूंढने की। आपको घर ढूंढने में जितनी मशक्कत लगती है, जॉब जल्दी मिल जाती है, घर पर। तो उस पर मैं खुद सड़क पर खड़ा था और घर ढूंढ रहा था, तब मैंने ये कविता लिखी थी। ट्रैफिक सिग्नल पर खड़ा था। कुछ सस्ते महलों में रहने, खुलकर अपनी बातें कहने। लोग शहर को जाते हैं, दूर गांव से आते हैं। उन अखियों में ऐसी बूंदें, उन गलियों में कैसे ढूंढें। पल जो थोड़े कल जैसे हो, घर जो थोड़े घर जैसे। और एक गीत है जिसको 2 साल के आसपास होने वाला है, और मैं कोशिश करता हूँ कि कहीं परफॉर्म करूँ तो वो जरूर सुना दूँ साथ में। तो इसके बोले फिर कभी फिर कहीं, और मैं कुछ साथ मतलब मैं चाहूंगा कि आप लोग भी जुड़े साथ में, ठीक है, तभी मजा आएगा उसमें। तो इसके बोले फिर कभी फिर कहीं, बस मिलो दिल नशी, इम्तिहान इश्क का, अब नहीं फिर कभी। फिर कभी फिर कहीं, बस मिलो दिल नशी, इम्तिहान इश्क का, अब नहीं फिर कभी। फिर कभी फिर कहीं, बस मिलो दिल नशी, इम्तिहान इश्क का, अब नहीं फिर कभी। स्वाद है चख लिया, दर्द था रख लिया। स्वाद है चख लिया, दर्द था रख लिया। स्वाद वो इश्क में ना मिला ना सही। फिर कभी फिर कहीं, बस मिलो दिल नशी, इम्तिहान इश्क का, अब नहीं फिर कभी। जख्म है भर गया, यार है घर गया। जख्म था भर गया, यार है घर गया। यार वो उम्र भर था जहां है वहीं। फिर कभी फिर कहीं, बस मिलो दिल नशी, इम्तिहान इश्क का, अब नहीं फिर कभी। और ये अंतिम इसकी 4 पंक्तियां। तो मैं अक्सर क्या करता हूँ, जब खत्म कर रहा होता बिल्कुल तब ये सुनाता हूँ। तो मैं ऐसे लोगों से बोलता हूँ, वक्त है मिलने का, देख लो आओ ना। वक्त है मिलने का, देख लो आओ ना। वक्त वो फिर हमें कब मिले कब नहीं। फिर कभी फिर कहीं, बस मिलो दिल नशी, इम्तिहान इश्क का, अब नहीं फिर कभी। एक
कविता है बड़ा आदमी। मैं शायद कभी बड़ा आदमी नहीं बन सकता। क्यों? जिम्मेदारी सर पे भारी, दुनियादारी मुझको प्यारी। वक्त से लगी थी बाजी, इश्क की वो मैंने हारी। क्रोध मन में है भरा, घाव अब भी है हरा। सपने टूटते रहे, सपनों से मैं डर रहा। छीन कर मेरी हंसी, दुनिया जाने कब बसी। सपने पूरे करने में जान मेरी ये फंसी। अब फंसा फंसा सा हूं, रस्सी से कसा सा हूं। मैं नशा नहीं करता, खुद ही मैं नशा सा हूं। और मैं शायद अपनी खुशी के लिए नहीं लड़ सकता, शायद इसलिए मैं बड़ा आदमी नहीं बन सकता। बहुत बढ़िया। आप अपने एंड से भी स्टार्ट कर सकते हो जब आपको लगे कि खत्म है। ओके ओके, हाँ। खाक हो चुके थे, राख हो चुके थे, तभी अचानक हवा चली। एक आँच सी महसूस हुई, पुनर्जन्म मेरा उसी हल्की आँच से होगा। यकीन मुझे न था, पर यकीनन ऐसा ही कुछ हुआ। एक लौ बनकर फिर से जन्म हुआ। जो बुझाने चले थे मुझे, उनका ही राख से वास्ता हुआ। खाक होना पड़ता है, राख होना पड़ता है, फिर से एक नई शुरुआत के लिए पाक होना पड़ता है। थैंक यू। कागज की कश्ती सी है जिंदगी अब अपनी, धीरे धीरे चलती जा रही है। कभी गिरती, कभी संभलती सी, थोड़ी मायूस, थोड़ी गुमसुम सी, बस उम्मीद देती जा रही है। कागज की कश्ती सी है जिंदगी अब अपनी। कागज की कश्ती से भी काम चलाना पड़ता है, कभी कम में भी गुजारा चलाना पड़ता है। ऊंचाइयों के ख्वाब सब देखते हैं, उड़ानों की बातें ही सब करते हैं। कोई जमीन की बात नहीं करता, सब हवाओं की तरफ ही रुख करते हैं। जो ना मिल पाए तुम्हें आसमान, तो ना गिला करना, कुछ वक्त और लगेगा यह याद रखना। पहले जमीन पर तो कदम जमा लो, फिर परिंदे की तरह उड़ान भरना। होता है ना कि हमें अपनी काबिलियत पे कभी कभी भरोसा कम होता है, क्योंकि होता है ना कि लक साथ नहीं देता है ना। तो कोशिश तो हम करते रहते हैं। तो 2 लाइन हम पहले एक पोएट्री की छोटी सी सुनाएंगे, फिर एक बड़ी पोएट्री। किस्मत पर भरोसा मत करना, किस्मत पर भरोसा मत करना, कोशिश हार जाएगी। बस कोशिश करते रहना तुम, किस्मत खुद चलकर तुम्हारे पास। जो बिखरा नहीं वो निखरा भी नहीं, और जो बिखर कर निखरा वो फिर कभी बिखरा नहीं। किरदार को इतना बनाओ खूबसूरत, किरदार को इतना बनाओ खूबसूरत कि तुम्हें कभी संवरने की जरूरत ही ना पड़े। खुद को महका दो तुम इतना कि तुम्हें इत्र की भी जरूरत ना। क्या बात है। अब एक स्टोरी है, वो मैंने अपने बेटे के क्लास में लिखी थी। बारिश हो रही थी और लाइव है कि आपने जब ये सुननी है तो आपको एक एक चीज को फील करना है और आप वो फील कर पाएंगे, तभी इसका मजा है। तो बारिश पर है। आई जब बारिश, नम हो गई मिट्टी, पांव जैसे ही पड़ा धस गई थी मिट्टी। ध्यान कहीं और था, कहीं सोच में डूबा था, पैरों का निशान तो अब बन चुका था। उसको ध्यान से देखने जैसे ही झुकी मैं, तो हुआ एहसास कुछ अलग सा कि क्या यह निशान मेरे ही थे। थोड़े अलग से वह दिख रहे थे, कुछ बड़े से भी वह लग रहे थे। इधर उधर नजर दौड़ाई मैंने, सबसे नजर बचाई मैंने, फिर उस निशान को नापने धीरे से अपने कदम उस पर जमाए। हैरान हो गई थोड़ा जब मालूम चला कि निशान तो मेरे ही थे, पर थे वो काफी बड़े। बहुत सोचा, बहुत समझा, आया फिर यह समझ में कि हम जो कर सकते हैं शायद हमें वो मालूम नहीं। क्या अपनी बलबुद्धि पर हमें भरोसा ज्यादा नहीं? निशानों ने आज सिखा दिया
खुद पर भरोसा और बढ़ा दिया। मिट्टी भी बेवजह नहीं धसी थी, उसने आज हमारे कदमों को और मजबूत किया। वाह, क्या बात है, वाह, क्या बात है। तो गाना है नाम गुम जाए। अरे हाँ। वाह वाह, क्या बात। नाम गुम जाएगा, चेहरा ये बदल जाएगा, मेरी आवाज ही पहचान है, घर याद रहे, नाम गुम जाएगा, चेहरा ये बदल जाएगा, मेरी आवाज ही पहचान है, घर याद रहे, वक्त के सितम कम हंसी नहीं, आज है यहाँ कल कहीं नहीं, वक्त से परे अगर मिल गए कहीं, मेरी आवाज ही पहचान है, घर याद रहे, नाम गुम जाएगा, चेहरा ये बदल जाएगा, जो गुजर गई कल की बात थी, उम्र तो नहीं एक आस थी, रात का सिला अगर मिल फिर मिले कहीं, मेरी आवाज ही पहचान है, घर याद रहे। Beautiful. हुनर थोड़ा रखती हूँ, समझ थोड़ी रखती हूँ, पहचान कर भी लोगों को अक्सर नजरअंदाज करती हूँ, लोग बेपरवाह समझे मुझको तो हंसकर टाल देती हूँ, जो अपना बनाए मुझको उन्हें दिल में बसा देती हूँ। हुनर थोड़ा रखती हूँ, समझ थोड़ी, कमियां जो है मुझ में उनको मान लेती हूँ, आगे ना दोहराऊं उनको कोशिश पूरी करती हूँ, दिल में जो बात खटके पहले दिल में ही रखती हूँ, दिल पर जब बोझ लगने लगे तब बयान करने का सोचती हूँ, समझने वाले कम है मुझको, अक्सर यह सोचती हूँ वह कुछ और न मतलब समझे, यही सोच कर डरती हूँ, इसलिए अब बातों को मैं मन में ही रखती हूँ, आड़े तिरछे शब्दों में लिख कर खुद ही पढ़ती हूँ, सामना खुद से करना खुद को इसको ही बेहतर समझती हूँ, सच ही बोलती आई हूँ तभी झूठ से डरती हूँ, दिल बड़ा है थोड़ा मेरा तभी दिल से सोचती हूँ, तभी अक्सर बातों को अब मैं दिल में ही रखती हूँ, बातें सीधी करती और सीधी ही समझती हूँ, शायद इस दुनिया में अपने किस्म की अकेली। क्या बात है। मैं सवालों की तरह हूँ तो जवाबों की तरह, मैं सवालों की तरह हूँ तो जवाबों की तरह, मैं ताबीर हूँ तेरी तू मेरे ख्वाबों की तरह, वाह, मेरी तहरीर से नफरत है तो क्यों खत मेरे, मेरी तहरीर से नफरत है तो क्यों खत मेरे, सजा रखे हैं कमरे में किताबों की तरह, वाह, वाह, रात गए जब याद दिल से उतर जाती है, तेरा एहसास महकता है गुलाबों की तरह, हिज्र की रात आंसू से काटी हमने, हिज्र की रात आंसू से काटी हमने, रोज ये काम किया करते हैं अपने सबाबों की तरह, अपने सबाबों की तरह। वाह, वाह, ये तो प्यार मोहब्बत में लिखती हूँ मैं, लेकिन एक बार मैं बहुत बारिश हो रही थी दिल्ली में, मैं गुड़गांव से दिल्ली रोज ट्रैवल करती हूँ जॉब के लिए, तो बहुत ज्यादा बारिश हो रही थी, बहुत सारे पेड़ गिरे हुए थे साउथ दिल्ली में, तो मुझे बहुत अजीब लगा कि मतलब यार
पेड़ में बहुत कुछ देते हैं हमें। तो मैंने उस पे में ना, मैं गाड़ी चला रही थी एंड आई पार्क्ड माय कार, एक स्टाइल में कार, मुझे कुछ लाइन याद आ गई। फिर मैंने सोचा घर जाके तो लिख नहीं पाएंगे, भूल जाते हैं। तो मैंने गाड़ी पार्क करके एकदम से नोट्स बनाया उसमें। तो मैंने लिखा था कि ऐ पेड़ तूने कितनी कीमत चुकाई होगी, ऐ पेड़ तूने कितनी कीमत चुकाई होगी, जड़ में अपनी कितनी मिट्टी छुपाई होगी। कभी बाढ़ को पकड़ा, कभी धूप को जकड़ा, कभी बाढ़ को पकड़ा, कभी धूप को जकड़ा, कभी दिल्ली माचिस की बनाई होगी। ऐ पेड़ तूने कितनी कीमत चुकाई होगी। कभी सूखता रहा, कभी सींच दिया गया, कभी सूखता रहा, कभी सींच दिया गया। एक बार भी तूने दुनिया से गिला न किया। किस तरह तूने अपनी जिंदगी बिताई होगी। ऐ पेड़ तूने कितनी कीमत चुकाई होगी। आगे है कि कोई फूल के लिए आया, कोई फूल के लिए आया, कोई डाली ही ले गया। कोई फूल के लिए आया, कोई डाली ही ले गया। कोई छाव पे बैठा, कोई पूछ के गया। किसी ने सर्द रातों में तेरी लकड़ी जलाई होगी। ऐ पेड़ तूने कितनी बहुत खतरनाक है। कोई फूल के लिए आया। फिर एक लिखा है, वो उस दिन भी मैंने पढ़ी थी, घर छोड़। हम लोग सब, मैं तो स्मॉल टाउन से हूँ, हम सभी स्मॉल टाउन से रहते हैं, तो हम बहुत कुछ छोड़ आते हैं। आज मैंने एक छोटा सा लिखा भी था इसमें पैरा कि अपने कोकून से बाहर तो आना पड़ता है। माँ बाप की छांव में, जैसे बरगद की छांव के नीचे ना पेड़ ज्यादा उभर नहीं पाते, तो वैसे ही हमें माँ बाप का आंचल भी छोड़कर आना पड़ता है, जिससे हम कुछ बन जाए, हम कुछ अपना कुछ बना पाए अपने आप को। लेकिन उसके पीछे बहुत सेक्रीफाइस है हर एक बंदे का, जो अपना घर छोड़कर आ रहा है, अपना होम टाउन छोड़कर आ रहा है। वहां पे जब होम टाउन में हमें एक कंफर्ट हो जाता है, हर चीज का, हमें हर चीज वो मिलती है जो हमें चाहिए होती है, मगर एक मकाम पे पहुंचने के लिए हमें वो घर छोड़ना पड़ता है। तो उसके लिए मैंने लिखा था कि घर से निकले तो हम अपना सुकून छोड़ आए, घर से निकले तो हम अपना सुकून छोड़ आए, यार दोस्त छोड़ आए, माँ बाप छोड़ आए। चंद रुपयों के लिए हम परिंदे, मेरा पेन में, चंद रुपयों के लिए हम परिंदे अपने हौसले बुलंद छोड़ आए। मस्ती छोड़ाए, खुमार छोड़ाए, उन गली गलियारों में अपना इश्क उधार छोड़ाए। इन पक्के मकानों के लिए हम नीम की ठंडी छांव छोड़ाए। इस शहर के शोर के लिए हम गांव की गली उदास छोड़ाए। घर से निकले तो हम अपना सुकून छोड़ाए, यार दोस्त छोड़ाए, रिश्तेदार छोड़ाए। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। छोटा सा है कि हमने काटी है तेरी याद में रातें अक्सर, दिल से गुजरी है सितारों की बारातें अक्सर। और कौन है जो दिल को तसल्ली देता, हाथ रख देती है मेरे दिल में तेरी बातें अक्सर, हाथ रख देती है मेरे दिल में तेरी बातें अक्सर। Well, I must say, I have to apologize first because I don't recite at all. I've written a few things and that too just a handful of those. So, any mistakes, please pardon me ahead of time. Thank you. This is something I wrote I write different things. It's about some love, some sad, some about the problems in the world. This is something that came to my mind. It's called Lost or Found. Sobbed to see that little boy, sobbed to see that little boy, dazed and in tatters, dazed and in tatters, holding a broken toy, frail and feeble, holding a broken toy, frail and feeble, stumbled on the heap of pebbles, stumbled on the heap of pebbles, Are you lost, sweetheart? Are you lost, sweetheart? I asked with a heavy heart. Seeing my teary eyes, he whispered, through the clamor of the street. Seeing my teary eyes, he whispered through the clamor of the street, no, I just found. Will you take me home? I'm just but an orphan. Paragon of perfection. You, my dear, are the paragon of perfection. Won't want any imperfections to take the perfect one from me. Won't want any imperfections to take the perfect one from me. You are an inspiration, strength and affinity. You are an inspiration, strength and affinity that's ineffable.
This fragrance of unpolluted love, this fragrance of unpolluted love has enriched my life of pain that had lost meaning, life of pain that had lost meaning and will to survive. I'm sorry, my throat is really bad. You, darling, are too precious. You, darling, are too precious. Loving you is the treasure that will be mine till the last breath. Love gotten is love lost. Love gotten is love lost. Love felt brightens the path. It's called soul connection. I'll meet you for sure. No. If not in this lifetime, I'm sure to be with him in the next. No need to send, no need to mail. Let the ship of my thoughts sail. तो मैं जो अपनी कविता सुनाने वाला हूँ उसका नाम है 16 श्रृंगार, और ये मेरी उन कविताओं में से एक है जो बहुत ही वेल रिसर्च कविता है। इससे पहले जो मैंने बहुत रिसर्च करके कविता लिखी थी वो थी राम, जो मेरी सेकंड बुक में आई थी करवटे में। वो 3 पार्ट्स में थी और उसको मैंने बहुत रामचरितमानस को पढ़ कर लिखा था, क्योंकि मैं चाहता था कि सब चीजें उसमें ठीक हो। 16 श्रृंगार के बारे में मैं कहीं देख रहा था और मेरे दिमाग में आया कि 16 श्रृंगार पर एक कविता होनी चाहिए। फिर मुझे लगा कि बड़ा चैलेंजिंग काम है कि पायल और नथ और कमरबंद और बाजूबंद को कैसे कविता में समेटा जाएगा। तो मैंने कोशिश की और मैं आप लोगों को सुना रहा हूँ। 16 श्रृंगार। तुम दिल धड़कने का सबब बन बैठे हो, तुम हो तो लगता है कि जैसे जी रहा हूं। तुम्हारा साथ जैसे मैं का प्याला हाथ में हो कि जिसको हौले हौले धीरे धीरे पी रहा हूं। तुम्हारी मांग का सिंदूर चमके जगमगाए, तुम्हारी मांग का सिंदूर चमके जगमगाए। तुम्हारा आलता नथ और बिंदी हो रहा हूं मैं कि काजल में तुम्हारे रात ढल ढल जा रही है। तुम्हारी चूड़ियां बिछिया और मेहंदी हो रहा हूं मैं। तुम्हारी मांग का टीका बना है चांदनी से, तुम्हारी मांग का टीका बना है चांदनी से। तुम्हारे केश का गजरा अंगूठी हो रहा हूं मैं, तुम्हारे केश का गजरा अंगूठी हो रहा हूं मैं। तुम्हारे झुमके संग नाचे हिलोरे मन भी लेवे, तुम्हारे झुमके संग नाचे हिलोरे मन भी लेवे। तुम्हारे पायलों की जैसे रुंझुन हो रहा हूं मैं। कमरबंद में के जैसे बंद सांसें हो गई। ये लाइन जब लिख रहा था तो बड़ी मुश्किल हुई। कमरबंद में और बाजूबंद पे मैंने सोचा था कि इसको कविता में कैसे समेटूंगा, तो मैंने सोचा और लिखा कि कमरबंद में के जैसे बंद सांसें हो गई हों कि बाजूबंद में जैसे अटक के खो गया हूं मैं। कमरबंद में के जैसे बंद सांसें हो गई हों कि बाजूबंद में जैसे अटक के खो गया हूं मैं। आखिरी जो 16 श्रृंगार होता है वो होता है मंगलसूत्र। मंगलसूत्र को पहने हो तुम इस दिलकशी से, मंगलसूत्र को पहने हो तुम इस दिलकशी से कि सातों जन्म को प्रेमी तुम्हारा हो गया। और इसी के साथ में अपना गाना भी सुनाई देता हूँ। हेमंत कुमार का एक गाना है, और क्योंकि ये रात है और बात एक रात की हो रही है, मजरू सुल्तानपुरी ने गाना लिखा है और आप सबने डेफिनेटली सुना होगा। मैं चाहता हूँ कि जैसे अंकुर चाहते हैं, मैं चाहता हूँ कि गीतकारों को उनका क्रेडिट बहुत ज्यादा मिले। अगर कोई गाना किसी ने लिखा है तो हम लोग अक्सर कहते हैं लता ने गाया, ये रफी ने गाया, हेमंत कुमार ने गाया, कोई ये नहीं कहता कि किसने लिखा है। तो ये लिखा है मजरू सुल्तानपुरी ने और इसको गाया है हेमंत कुमार साहब ने। तो ये कुछ ऐसे है। ये मौसम ये रात चुप है, ये होठों की बात चुप है, खामोशी सुनाने लगी है दास्तां। आप लोग भी गा सकते हैं अगर आप लोगों को आता है ये गाना। ये मौसम ये रात चुप है, ये होठों की बात चुप है, खामोशी सुनाने लगी है दास्तां। नजर बन गई है दिल की ज़बान, न तुम हमें जानो न हम तुम्हें जाने, मगर लगता है कुछ ऐसा मेरा हमदम मिल गया। फिर मजरू सुल्तानपुरी कह रहे हैं, मोहब्बत के मोड़ पे हम मिले, सबको छोड़ के हम
धड़कते दिलों का लेके ये कारवां, मोहब्बत के मोड़ पे हम मिले सब कुछ छोड़ के, हम धड़कते दिलों का लेके ये कारवां, चले आज दोनों जाने कहाँ, न तुम हमें जानो न हम तुम्हें जाने, मगर लगता है कुछ ऐसा मेरा हमदम मिल गया। पूर्ति वैसे मेरी टंग ट्विस्ट हो रही थी, एक पैक ले चुका हूँ। जिंदगी आपके साथ को तरस रही है, आप होते तो जिंदगी गुलजार होती, हमारा बस चलता तो आज हमारे साथ होता। वेरी नाइस। अच्छा है, इतना ही तो। सही राह दिखाती हैं पिताजी की उंगलियां, चलना संभल संभल के सिखाती हैं उंगलियां, जब साथ कभी छोड़ दे खुदगर्ज जमाना, तब याद आती है पिताजी की उंगलियां। बाहर से सख्त अंदर से परमोम पिताजी, मंत्रों में उच्चारित हुए है ओम पिताजी, माता है भूमि सी सहन शक्तियों वाली, निज त्याग से बन जाते हैं स्वयं व्योम पिताजी। ये वाला मेरी नहीं है, बहुत बढ़िया। वेरी नाइस।